हरे भरे मैदान में एक गाय घास खा रही थी। खाते खाते वह पहाड़ के किनारे पहुंच गई। अचानक उसका पैर फिसला और वह नीचे गिर गई। गिरते ही उसके शरीर पर जगह जगह चोटें आ गईं। पास ही एक पेड़ पर बैठा बंदर फल खा रहा था। उसने यह देखा और तुरंत नीचे आया। बिना समय गवाए उसने आसपास की जड़ी बूटियों से मरहम बनाया और प्यार से गाय की चोटों पर लगाने लगा। गाय दर्द में थी, लेकिन बंदर की देखभाल से उसे सुकून मिला। धीरे धीरे वह ठीक होने लगी। लेकिन ये क्या दोस्तों, आपने अभी तक इस प्यारी दोस्ती के लिए एक सब्सक्राइब नहीं किया?